कहीं मैंने पढ़ा था यार कि इंसान की आवाज़ कभी ख़त्म नहीं होती है। आप जो बोल देते हैं ना, वो ब्रह्मांड में गूंजते रहता है। हाँ, उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है, इसलिए आपको सुनाई नहीं देती है। और जब आवाज़ प्रशांत किशोर की हो, जब बातें प्रशांत किशोर द्वारा कही गई हो, वो कैसे ख़त्म होगी यार? वो ख़त्म नहीं होगी। आप वोट XYZ किसी को दे दिए हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन जो आवाज़, जो मुद्दे, जो नारे प्रशांत किशोर ने उठा दिए हैं ना, आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। आज जो पत्रकार हंस रहे हैं, उनके शून्य शून्य ऐसे दिखा के हंस रहे हैं ना, उन पत्रकार को अगर ऑफ कैमरा भी पूछिएगा ना, तो वो यही बोलेंगे कि यार मुद्दा तो इंसान ने सही उठाया था, बातें तो सही किया था उसने, तो वो आवाज़ नष्ट नहीं होगा। चाहे वो आवाज़ ये हो कि वोट बिहार का तो कंपनी कहाँ खुलना चाहिए, चाहे वो आवाज़ ये हो कि किसी नेता, किसी दल, किसी नारा से पहले अपने बेटा के लिए सोचो, वो आवाज़ ये हो कि जब तक आप मुर्गा भात पे, 1000 रुपया पे, दारू पे, शराब पे वोट दीजिएगा तो आप अपने बेटे का हक फिर कैसे मांगिएगा। चाहे आवाज़ ये हो कि जब तक आपकी प्राइमरी एजुकेशन नहीं सही होगी तो आप नौकरी कैसे मांगिएगा। चाहे वो आवाज़ ये हो कि जिस नेता से आप 1000 रुपया लेके वोट दे रहे हैं, उससे जब वो जब भ्रष्टाचार करेगा, वो आपसे 5000 रुपया मांगेगा, तब आप उस पर उंगली नहीं उठा सकते हैं। ऐसे तमाम आवाज़ है, वो आवाज़ आपके कानों में गूंजेंगे, आप वोट भले किसी को दे दिए हो, लेकिन जब अंतरात्मा झकझोरेगी ना, तो प्रशांत किशोर का आवाज़ आपके दिल, आपके दिमाग, आपके जीहन को झकझोर के रख देगा। लेकिन क्या करें, हम बिहारी हैं, हम नहीं सुधरेंगे। कोई माई का लाल हमको सुधार देगा? ये प्रशांत किशोर जैसे आदमी सुधारेंगे? नहीं सुधार सकते हैं, बिल्कुल नहीं सुधार सकते हैं।